Look at how many have joined us, Nanib. We cannot fail. The war for independence has truly begun. But we are an army without a leader. You will be our general now, Nanib. I never asked to be a general. I am a lieutenant in a non-existent army, nothing more. The cry for freedom is spreading. Bahadur Shah of the Mughal Empire has declared himself supreme ruler of India. The Shah is a captive of the company. How does he expect to lead us from deep within a prison cell? It's simple. We will turn our rage on Delhi and free him. If it is the will of the people, then I am at their command. Our men are with you, Lieutenant Nanib, but our meager force is no match for the company vanguard. Then we must proceed carefully and avoid the patrols until we can find a way into the city. We must free the Shah. तैयार Command. हाँ मैं करूंगा हाँ मैं करूंगा मैं जा रहा हूँ A sudden noise might spook those elephants. If we are lucky, they will be our battering rams. I am going. आदेश युद्ध करने के लिए मैं करूंगा मैं जा रहा हूँ हाँ हाँ The freedom fighters have come. युद्ध We are करने के with लिए। you, Lieutenant. Did you hear something? A rumble? मैं करूंगा मैं जा रहा हूँ I don't hear a thing. मैं करूंगा मैं जा रहा हूँ मैं करूंगा मैं जा रहा मैं करूंगा Look for more elephants. By harnessing their strength, we can break any wall that मैं stands जा in our रहा way. हूँ, हाँ। मैं करूंगा Yes. आदेश युद्ध करने के लिए हाँ भैया आदेश हाँ हमला युद्ध करने के लिए हमला युद्ध करने के लिए मैं करूंगा हाँ मैं जा रहा हाँ For a free India. मैं जा रहा हूं मैं करूंगा मैं जा रहा हूं Shoot it! Shoot it! It's headed right for the gates! आदेश मैं जा रहा हूं हाँ मैं करूंगा मैं जा रहा मैं करूंगा हाँ मैं करूंगा मैं जा रहा हूं हाँ मैं करूंगा हाँ मैं करूंगा मैं जा रहा हूं मैं करूंगा मैं जा रहा हूं This is a city, not a circus! Move more troops into the streets and end this uprising! हाँ मैं करूंगा मैं जा रहा हूं मैं करूंगा युद्ध करने के लिए
Ready. तैयार, मैं जा रहा हूं। I am going. Yes. आदेश, हमला, हाँ, युद्ध करने के लिए। हाँ, हाँ, मैं करूंगा। हाँ, मैं करूंगा। Fire at will. हाँ, हाँ, हमला, युद्ध करने के लिए। हमला, युद्ध करने के मैं जा रहा हूं। हाँ, मैं करूंगा। मैं जा रहा हूं। हाँ, युद्ध करने के लिए। युद्ध करने के लिए। हमला, युद्ध करने के लिए। मैं करूंगा। हाँ, तैयार, मैं जा रहा हूं। हाँ, मैं करूंगा। युद्ध करने के लिए। हाँ, मैं जा रहा हूं। मैं करूंगा। मैं जा रहा हूं। हाँ, युद्ध करने के लिए। हमला, युद्ध करने के लिए। हाँ, युद्ध करने के लिए। हाँ, हाँ, हमला, मैं करूंगा। युद्ध करने के लिए। India will be ruled by Indians! तैयार, हमला, हाँ, मैं जा रहा हूं। Fighting between sepoys and the British has broken out inside the fort. We must get through the gates and turn the tide. युद्ध करने के लिए। मैं करूंगा। मैं युद्ध करने के लिए। हाँ, हाँ, युद्ध करने के लिए। हाँ, मैं युद्ध करने। हाँ, हाँ। हाँ, मैं जा रहा हूँ। मैं करूंगा। आदेश, मैं जा रहा हूं। युद्ध करने के लिए। हाँ, हाँ, मैं करूंगा। हमला, युद्ध करने के लिए। हाँ, हाँ, हमला, तैयार। हाँ, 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 मैं करूंगा। युद्ध करने के लिए। तैयार। तैयार, तैयार। आदि, मैं जा रहा हूं। हमला, युद्ध करने के लिए। हमला, हाँ, हाँ,
मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं जा रहा हूं, मैं We करूंगा, must escort the Shah to जा greet his रहा हूं, subjects. हाँ, When the people see him, they will तैयार, rise up with हाँ, us and मैं fight. करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, हाँ, युद्ध करने के लिए, युद्ध करने के लिए, हाँ, युद्ध करने के लिए, हमला, मैं करूंगा, हाँ, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं करूंगा, तैयार, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं करूंगा, आदेश, हमला, हाँ, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, युद्ध करने के लिए, हाँ, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं जा रहा हूं, युद्ध करने के लिए, हमला, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, मैं करूंगा, मैं जा रहा हूं, हाँ, युद्ध करने के लिए, हमला, हमला, मैं करूं, हाँ, युद्ध करने के लिए, हाँ, हाँ, मैं जा रहा हूं, हाँ, मैं करूंगा, युद्ध करने के लिए, मैं जा रहा हूं, युद्ध, हमला, हाँ, मैं करूंगा, हाँ, Delhi is ours. This day will be remembered, for this is the day we set our nation free. Shown that we can defeat a regiment. But what of a whole army? We will face that challenge when it is necessary to our goal. And what exactly is our goal, Pravar? We shall march on the British and pry them from the landscape. Perhaps. But our fight is not with the British. It is with the cursed company.
Then we will engulf it in fire and make them wish they never set foot in this country. Yes, and I know exactly where we should start.